गाइस आज का सीन ये है कि आज फिर तूफ़ान आने का ख़तरा है गाइस लिये में, और थ्रेशर भी लगी हुई है गाइस। तिल वगैरह घाए जा रही हैं गाइस थ्रेशर के ज़रिए। और आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक बादल बन रहे हैं। अल्लाह खैर करे कहीं तूफ़ान का ये बायस ना बन जाए। और धूप वगैरह भी अब ख़त्म हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और गाइस आप हरियाली देखें, हमारे घर के सामने जो ज़मीन थी जिस पर हमने पिच बनाई थी ये पिच, और आप देखें कि कितना ही खूबसूरत यहाँ सब्ज़ा लग रहा है। बिल्कुल ही क्रिकेट ग्राउंड की तरफ बनता जा रहा है सब्ज़ गाइस देखें। और मौसम काफ़ी अच्छा है और अब 4 होने को हैं और बहुत ज़्यादा मज़ा भी आ रहा है। ठंडी ठंडी हवा चली हुई है और बादल ज़ोर से आ रहे हैं और काफ़ी डार्क कलर है इनका। आप देख सकते हैं कि इधर से सारा साफ़ है और इधर से चेक करेंगे जैसे सूरज भी डूबता हुआ जा रहा है इनके अंदर। और अल्लाह खैर करे, लगता है आंधी आएगी गैस। तो मैं साथ साथ आपको अपडेट करता रहूँगा और थोड़ी देर बाद मैं आपसे मिलता हूँ। अल्लाह खैर करे। और सभी का अपडेट ये है कि आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा बादल फैल चुके हैं। और वैसे पहले तो यहाँ तक थे, बस ये इस जगह पे आप देख सकते हैं कि इधर भी आ चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से फैल भी रहे हैं। और गैस देखें नीला आसमान इस तरफ है और देखें ब्लैक इधर है। और भेड़े वगैरह भी आ गए हैं गैस चरने के लिए। और देख सकते हैं कि और लोगों के गैस तिल हैं वो भी सूख रहे हैं। और उधर थ्रेशर लगी हुई है, ये देखें। ये देखें इस ज़मीन पर भी उगाई जा चुकी है फसल है। और ये मुझे मकाई की लगती है गैस छोटी, अभी 2-3 दिन हुए हैं ये बोई गई है गैस और अभी होना शुरू भी हो चुकी है। अभी का अपडेट ये है कि अभी बारिश वगैरह तो नहीं है लेकिन बादल वगैरह तकरीबन छाने वाले हैं पूरी ऊपर वाली साइड पर गैस। ये वाली जगह बच गई है बस, और तो सारे बादल छा चुके हैं। और मुझे तो लगता है रात को ज़ोर से बारिश आएगी। और गैस एक और बात पता नहीं थी कि 4 दिन पहले गैस बहुत ज़्यादा ज़ोर से तूफ़ानी बारिश आई थी जो कि 3 और 4 घंटे मुसलसल होती रही और इस ज़मीन पर सारा पानी जमा हो गया था। वो भी मैं आपके व्लॉग मेरे पास पड़ा हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगा। और सैलाब की तरह लगता था जैसे सैलाब आ गया होगा। इस ज़मीन में भी सारा पानी था, उस ज़मीन में भी और इस ज़मीन में। तो आप व्लॉग में देख लेना, आपको यकीन नहीं होगा कि इतनी ज़्यादा बारिश आई है। तो आज का व्लॉग यहीं तक था, उम्मीद है आपको पसंद आया। अगर पसंद है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अब तो मौसम की सूरत और भी बिगड़ रही है क्योंकि मौसम बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। और गैस इधर से तो पीला आसमान हो चुका है और मुझे तो डर लग रहा है कहीं ज़ोर से आंधी ना आ जाए गैस, पिछली बार भी जैसे हुआ था। लेकिन गैस अभी का सीन है कि इधर से सूरज भी ग्रूब हो रहा है और इसलिए भी पीला पीला हो रहा है। लेकिन इधर से देखें गैस काफ़ी दूर से गैस पीला पीला लग रहा है और जैसे आंधी के आसार हो। तूफ़ान भी इसी तरह आता है गैस, मिट्टी वाला तूफ़ान, अल्लाह खैर करे। और अब हवा भी चली हुई है, आप देख सकते हैं कि दरख्त वगैरह भी हिल रहे हैं।